जय एक्यूप्रेशर। मैं मधुसूदन पांडे, सचिव एक्यूप्रेशर परिषद झारखंड शाखा। आज हम बात करेंगे हिचकी। हिचकी जो है बीमारी नहीं है, हमारे खान पान में अनियमितता के कारण हिचकी होती है। हिचकी से बचने के लिए सर्वप्रथम तो पेशेंट का ध्यान उधर से हटाएं। इसके लिए एक्यूप्रेशर में हम आपको पॉइंट बता रहे हैं। इस भाग में दबाव डालेंगे तो हिचकी में तुरंत आराम मिलेगी। धन्यवाद।